IBA Grads, gateway to your desired future. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Hunain from IBA Grads. And in today's video, I'll be talking about only those who have cleared IBA's test and will be appearing for interviews in the upcoming days. So first of all, congratulations to each and every one of you. You guys are the lucky ones, the chosen ones who, with all their hard work, have cleared the IBA's test. I'll be breaking this video into two parts. First will be the non-verbal part, the physical part, and other will be the verbal part. तो अगर मैं पहले non-verbal part की बात करूँ तो उसमें सबसे जो most important जो चीज़ होती है वो ये होती है कि how you present yourself. A person should look good and he should attract the interviewer. For this you need to dress properly. You need to put in all your effort in your clothing. Obviously, this is not one of the most important things you have to do. लेकिन एक अच्छी vibe देना ये आपकी ज़िम्मेदारी है. तो imagining you have dressed properly. Now the first and foremost important thing you have to do is reach early. आपने आधे घंटे पहले interview room में interview जो area है आपने IBA में पहुँचना है. और आपने वहाँ पर पहले रिलैक्स करना है, आपने वहाँ पर ब्रीथ करना है, आपने अपने आप को वहाँ पर कंफर्टेबल करना है. अच्छा, जैसे ही आपके इंटरव्यू की कॉल आती है, यू गो टू द रूम, यू आर वेटिंग आउटसाइड. द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग यू हैव टू डू इज टू नॉक. आप दरवाजे पर नॉक करें, आपके चेहरे पर एक ग्रिम सी स्माइल हो और आप अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, व्हाटएवर सूट्स यू, आप बोलते हुए अंदर आ जाएं. जैसे ही आप अंदर आते हैं तो एक चेयर होगी और उस चेयर पर आपने जाते ही नहीं बैठना. यू हैव टू वेट for the interviewer. You need to ask him or her, or in fact the panel, the complete panel, aapko sabko dekhte hue puchna hai, may I please sit. To obviously wo aapko phir bolega baithne ka, aur phir aap baith ke apna posture straight karke comfortable hoke apne sabko dekhte hue aapne apna eye contact maintain karna hai. Interview room ke bahar se lekar kursi pe baithne tak, this period will define you. ये वो नॉन वर्बल पार्ट है जिसमें आप अपना 100% देंगे और इंटरव्यूअर का आपने दिल जीतना है. येस, आई एम यूजिंग दीज वर्ड्स, क्योंकि ऑब्वियसली ये वो पार्ट होता है जिसमें आप बगैर बोले अपना इंटरव्यू क्लियर करवाते हैं. तो जैसे ही आप बैठेंगे, आपका आई कोऑर्डिनेशन हो गई, आपने सबकी तरफ देख लिया, आपने सबको ग्रीट कर लिया, आपकी सबकी तरफ नज़र होनी चाहिए. अब आपने अपना आपको रिलैक्स भी कर लिया और अब आपने अपने आप को प्रिपेयर करना है कि आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे. तो ये था नॉन वर्बल पार्ट. Now jumping on to the verbal part, obviously there are tons and tons of questions, but I have shortlisted a few questions जो कि hot questions कहलाते हैं IBA के, जो कि पिछले सालों में कभी ना कभी randomly पूछे जाते हैं. तो I'll start off with the first and foremost important question, which is describe yourself. अच्छा, अब describe yourself को answer करने के दो तीन तरीके होते हैं. मेरा ये opinion है कि describe yourself को आप तीन हिस्सों में तोड़ें. सबसे पहली चीज़ है अपने academics, सेकेंड चीज़ है अपनी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, और थर्ड एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी USP, विच इज़ यूनिक सेलिंग पॉइंट. अब बात ये आती है कि हमने फॉर्म में सारे एकेडमिक्स लिख दिया है, सब कुछ लिख दिया है, तो अब दोबारा बात करने की क्या ज़रूरत है. बेसिकली आप अपने एकेडमिक्स से स्टार्ट करेंगे तो आपको एक अच्छा इंट्रोडक्शन मिल जाएगा अबाउट योर सेल्फ. सो यू स्टार्ट ऑफ विद योर एकेडमिक्स, यू टेल देम यू हैव डन ओ लेवल्स, ए लेवल्स, व्हाटएवर. And then you jump off to your ECAs, which are extracurricular activities. Now, extracurricular activities के अंदर you can have dramatics, you can have sports, you can have debating, you can have anything which you can talk about. इसी में आप अपनी hobbies के बारे में भी थोड़ा सा बात कर लें. And then jumping off to your unique selling point. Obviously, they are expecting something unique into you. अब आपने अपने आप को स्टैंड आउट करवाना है, तो आप अपने अंदर से कोई ऐसी चीज़ निकालें जो कि आप उसको, उस पर आप बहुत सारी बात कर सकें. यू कैन टॉक अबाउट इट वेरी स्मूदली. अगर मैं फॉर एग्जांपल एक बात करूं, लोग पंक्चुअल होते हैं और इस चीज़ को फॉर ग्रांटेड लेते हैं कि सही है, टाइम फॉलो करना है. लेकिन नहीं, अगर आप इसमें यह बताएं कि आई सेट माई अलार्म्स अकॉर्डिंगली, आई प्लान माई डे अकॉर्डिंगली, तो इसी में एक बात निकल के आती है कि यू आर अ गुड प्लानर टू. तो यू नीड टू रिवाइज योर आंसर्स, यू नीड टू कंपाइल योर आंसर्स. नाउ जंपिंग ऑन टू अदर क्वेश्चन, विच इज व्हाई IBA. आपने उनको कन्विंस करना है कि IBA इज योर ड्रीम. ये कोई नॉर्मल यूनिवर्सिटी नहीं है, इसके लिए आपने बहुत मेहनत करी है और ये आपका पूरा प्लान था.
फ्रॉम स्टार्टिंग योर सेल्फ इन मेट्रिक एंड ओ लेवल्स यू हैव पुट इन अ लॉट ऑफ एफर्ट यू हैव प्लान एवरीथिंग अकॉर्डिंगली टू गेट इन टू YBA सो येस YBA इज योर ड्रीम Why the program you have chosen? Why BBA? Why accounting and finance? This is very important. ऐसे नहीं होता कि IBA का BBA program बहुत मशहूर है तो आपने BBA करना है. ये कोई बात नहीं हुई है कि आप एक चीज मशहूर है तो इसलिए आपने वो करनी. You need to tell them. You need to convince them कि मैंने BBA इसलिए करना है क्योंकि मैंने आगे जाके for example अपना कारोबार करना है या फॉर एग्जाम्पल मैंने इस पर्टिकुलर डोमेन में जॉब करनी है, मैंने डिजिटल मार्केटिंग में जाना है, जो भी आपके प्लान हैं. You need to prepare the answer. ऐसे आप जाके सिर्फ YBBA YACF नहीं बोल सकते कि चाचा मामा ने कहा था. Obviously वो बहुत outdated और इस पर आप किसी को हंसी भी नहीं आती. तो do not try मतलब इस पर आप कोशिश भी नहीं करिएगा. Strength and weaknesses. कोई आपसे पूछे आपकी स्ट्रेंथ क्या है तो आप नॉर्मली लोग क्या बोलते हैं, मैं हार्ड वर्किंग हूँ, मैं टैलेंटेड हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ. ये सब आउटडेट हो चुका है. नाउ यू नीड टू टेल देम आई एम अ गुड डिसीजन मेकर, आई थिंक आउटसाइड द बॉक्स, I am a creative person. तो ये जो जवाब हैं ये अब मैटर करते हैं जो अब 2020 में आप जा रहे हैं इंटरव्यू देने. तो दीज आर मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स. अच्छा, अब इसमें ऐसे नहीं होता कि आपके दिमाग में जो मुश्किल एडजेक्टिव्स आएंगे आप वो सारे बोल देंगे. यू नीड टू हैव स्टोरीज अबाउट दिस. मतलब आप अगर बोल रहे हैं कि यू आर अ गुड डिसीजन मेकर तो यू नीड टू हैव गुड सॉलिड स्टोरीज कि ऐसा क्या हुआ था आपकी ज़िंदगी में या फिर ऐसा क्या हुआ था पास्ट में कि आपने ये बोला कि आप गुड डिसीजन मेक करो. तो आप अपनी ज़िंदगी में से 3 या 4 इनफैक्ट 5 स्टोरीज निकालें जिसमें आप क्लियरली और स्मूथली आप इंटरव्यू को बताएं एंड यू कन्विंस देम दैट यू आर अ गुड डिसीजन मेकर या व्हाटएवर. अब कोई भी स्टोरी सुनाने का एक पैटर्न होता है. यू स्टार्ट ऑफ विद व्हाट एक्चुअली हैपेंड, देन यू टॉक अबाउट व्हाट वॉज योर रोल इन इट, योर पर्टिकुलर रोल इन इट, एंड फाइनली वॉट वॉज द कंक्लूजन. तो ये 3 चीज़ें हैं जिसमें इसकी बेसिस पर आप कोई स्टोरी सुनाते हैं. इसी तरह अगर मैं वीकनेस की बात करूँ तो अगर कोई बंदा टैलेंटेड नहीं है, अगर किसी के ग्रेड्स अच्छे नहीं हैं तो उसके पास एक बोलने का ये तरीका है कि सिंस आई एम नॉट अ वेरी टैलेंटेड पर्सन आई पुट इन अ लॉट ऑफ एफर्ट, आई पुट इन एक्स्ट्रा एफर्ट टू रीच माई गोल, टू अचीव माई गोल. तो ये वीकनेस तो है ऑब्वियसली, बट वॉट यू आर ट्राइंग टू से कि मैं हार्ड वर्किंग भी हूँ. तो यू नीड टू वर्क ऑन दिस. ये आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा इंटरव्यू है. आई एम कंटिन्यूसली रिपीटिंग दिस, यू नीड टू वर्क ऑन दिस. आपने अपने आंसर्स को प्रिपेयर करना है. मैं ऑब्वियसली 6-7 मिनट में 10 मिनट में आपको मैं पूरा एक इंटरव्यू का सिर्फ स्केलेटन दे सकता हूँ. अच्छा, अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, योर फेवरेट सब्जेक्ट. तो आप पे कोई प्रेशर नहीं है कि आपने अकाउंटिंग बोलना है, मैथ बोलना है, या अगर आप साइंसेस के हैं तो आपने साइंसेस के सब्जेक्ट बोलने हैं. आपने वो सब्जेक्ट बोलना है जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद है और जिसमें आप टेक्निकली साउंड हैं. फॉर एग्जाम्पल अगर आपने इकोनॉमिक्स बोला और वहाँ से सवाल आया कि डिफ्लेटर क्या है, या फिर फॉर एग्जाम्पल कंज्यूमर ग्राफ कैसा होता है, तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए. अब अगर उसने आपसे कोई अच्छा और बहुत एक्सट्रीम लेवल पे सवाल पूछा और आपको उसका जवाब नहीं पता तो आप बहुत ईजीली कह सकते हैं कि आई एम रियली सॉरी आई एम नॉट एबल टू रिकॉल द कॉन्सेप्ट. या फिर अगर आपको नहीं पता तो आप ये भी कह सकते हैं कि आई एम रियली सॉरी आई हैव नॉट स्टडीड दिस एंड हेंस आई डू नॉट नो द आंसर. तो इसमें कोई शर्मा शर्मी की बात नहीं है. यू नीड टू बी कॉन्फिडेंट. सारी गेम कॉन्फिडेंस की है. आप कॉन्फिडेंट हो तो आप कोई भी जवाब दे सकते हो. तो ये कुछ थोड़े से हॉट क्वेश्चंस थे और अब फाइनली कुछ शायद वो आपसे कुछ सवाल और पूछे और बस इंटरव्यू का एंड है. तो वो आपसे एक गारंटीड सवाल पूछेगा कि डू यू हैव एनी क्वेश्चंस. तो उसमें आपने ये जवाब देना है कि आप मतलब ऑब्वियसली आप उनसे कोई सवाल पूछ लें, आप उनसे ये पूछ लें कि इस साल का जो कट ऑफ बना है उसके क्या पीछे बैकग्राउंड है, या फिर ऐसे क्यों टेस्ट नहीं हो रहा, या फिर सैट के बेसिस पे कितने एडमिशन्स हुए हैं, व्हाटएवर. मतलब इसमें ताकि आपका कन्वर्जेशन ख़त्म ना हो, किल ना हो और अच्छी कन्वर्जेशन कंटिन्यू रहे. तो ये एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें मैंने कोशिश की कि मैं आपको एक हिंट दूँ इंटरव्यू के बारे में. लेकिन ऑब्वियसली इसको सिर्फ इसकी बेसिस पे आपने तैयारी नहीं करनी है. आपने ये सोच के जाना है कि मैं कम से कम 5-6 लोगों को अपना मॉक इंटरव्यू दूंगी और मैं फुल प्रिपरेशन के साथ जाऊंगा और ऐसा कोई स्टोन नहीं होगा जिसको मैं अनटर्न नहीं करूंगा, मैं कोई चीज़ नहीं छोड़ूंगा. आई नीड टू बी पिच परफेक्ट ऑन माई इंटरव्यू. ये आपका दिन है. यू नीड टू बी कॉन्फिडेंट इन इट एंड यू नीड टू प्रे अलॉट एंड यू नीड टू बी वेल प्रिपेयर्ड फॉर दिस. सो येस, one more important thing which I need to add on is stay away from any religious and political question. Try not to indulge in any arguments
वो जो सामने लोग बैठे हैं वो एक बहुत रिस्पेक्टफुल लोग हैं, वो एक बहुत एक्सपीरियंस लोग हैं और वो आपकी सारी रिस्पेक्ट डिजर्व करते हैं। तो बस टेक गुड केयर ऑफ योर सेल्फ, गिव योर 100% एंड आई पर्टिकुलरली एक्सपेक्ट एवरी वन ऑफ यू टू गिव योर 100%। बाकी रिजल्ट तो अल्लाह के हाथ में होता है। बेस्ट ऑफ लक एंड डू ऑसम, डू गुड। थैंक यू।